सोनी सबके शो इतनी सी खुशी में अन्विता मजबूरी में संजय से शादी करने जा रही है ताकि उसे अपने भाई बहनों की कस्टडी मिल सके। लेकिन हेतल को जब ये सच पता चलता है तो उसे अपनी गलती का एहसास होता है और वो इस शादी को रोकना चाहती है। सुहास भी कोर्ट में गवाही न दे पाने पर पछताता है और अब हेतल, सुहास और चिड़िया मिलकर विराट को ढूंढने का फैसला करते हैं ताकि वो आकर अन्विता की शादी रुकवा सके। अब सवाल यही है कि क्या उन्हें टाइम पर विराट मिल पाएगा या नहीं।